Good morning, children. Today we will learn about the coordination compound. This is important for 3 marks question in CBSC examination. In this chapter, we will study about the coordination compound and its difference from the double salt, and then the terms used in coordination compound, formulation of the coordination compound, naming of the coordination compound, and then the theory of bonding, because this time we don't have isomerism in our course to be evaluated by the CBSC. So let us start. What is coordination compound? So coordination compound means the compound which contains dative bond or coordinate covalent bond between central metal atom and the surrounding species that may be negative ion or neutral molecule. Coordination compound को पहले complex compound कहा जाता था, क्योंकि जो nature of bonding coordination compound में होता है कि दो stable compounds कैसे जुड़ते हैं ये उस समय पता नहीं था, इसलिए इनको कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहा जाता था. नाउ दे आर कॉल्ड कोऑर्डिनेशन कंपाउंड. तो इन ऑल द कोऑर्डिनेशन कंपाउंड यू विल सी दैट देयर विल बी वन सेंट्रल मेटल एटम एंड देन देयर विल बी सम सराउंडिंग स्पीसीज विद लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड दिस सराउंडिंग स्पीसीज आर कॉल्ड लिगेंड, एल फॉर नेगेटिव आयन और न्यूट्रल मॉलिक्यूल. And the surrounding species donate at least one pair of electron to central atom and then get held to metal atom by this non-ionizable linkage or by this dative bond or covalent bond. So this type of compound is called as coordination compound. For example, tetraamine copper second ion, hexacyanide ferrate थर्ड आयन, टेट्रा कार्बोनिल निकिल, ट्राई एमीन ट्राई क्लोराइडो कोबाल्ट थर्ड. सो ऑल दीज आर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स. द ब्रांच ऑफ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री विच डील्स विद द स्टडी ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड इज कॉल्ड कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री. कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स आर प्रिपेयर्ड बाय द कॉम्बिनेशन रिएक्शन बिटवीन टू नॉर्मल साल्ट्स. But when we allow to combine two normal salts, sometimes we get another class of compound also called double salt. Double salt, as the name indicate, that double means two, so they are formed by combination of two normal salts. Coordination compounds are also prepared from two normal salts or two, one salt and one compound. But how these two normal salts interact to form double salt or coordination compound? What is the difference between these two combination compound? So let us see. Double salts maintain their identity in solid state but lose their identity in aqueous solution. Various constituent ions are held by ionic linkage. So this means that when they are put in aqueous solution, they completely dissociate into their constituent ions, because these ions are held in double salt by ionic linkage. They are held by ionic bond. For example, KCl, MgCl2 into 6H2O. K2SO4, Al2SO4 whole thrice into 24S2O LM. These are double salts. And we can test the presence of each and every ion in the aqueous solution of double salt because they completely dissociate. So we can say that ki jo properties of double salts hoti hain, they are simply the properties of their constituent simple salts. Now, in making double salts, the constituent salts do not lose their identity. It means their property retained in the double salts. Now, what about coordination compound? Children, jo coordination compounds hote hain, they maintain their identity in solid state,
as well as in aqueous solution also. It means they do not dissociate completely in aqueous solution. They maintain their identity. So we cannot test the presence of each and every ion of normal salt in the solution of coordination compound. They contain both ionic as well as dative bond. They do not completely dissociate in aqueous solution. When normal salts combine to form coordination compound, so actually normal salts lose their identity in making coordination compound. If you take, for example, K4FeCN6 in aqueous solution, so it dissociates to give 4K plus and 1 FeCN whole 6, 4 minus ion. So this solution will not give any test for iron as well as cyanide ion. It means this part of this coordination compound is not dissociated in the aqueous solution, because here iron and cyanide both are held by covalent bond or dative bond. So we cannot test the presence of each ion in aqueous solution. The property of the coordination compound is different from the normal salt from which they are prepared. It means normal salts lose their identity in making coordination compound. So now I think it is clear to all that what is difference between double salt and coordination compound. Now in coordination chemistry, certain terms are used. So let us see what are these terms. First is central metal atom or ion. So central metal atom kya hote hain? They are generally transition metals and sometimes non-transition metals also, like magnesium. Aur inka kaam hai, they accommodate the electrons coming from the ligand by providing them empty orbitals. Ligands. Ligand ka matlab hota two ligayer. Two ligayer means to bind with what? To bind with central atom or central metal ion. They donate at least one pair of electron to CM. They are Lewis bases, because they all contain lone pair, so hum unko Lewis base bhi bolte hain. They are the atom which contain lone pair, through which the lone pair of electron is donated to CM, is called donor site or coordination site. मतलब लिगेंड का वो एटम जिस पर लोन पेयर है, जिसके थ्रू बॉन्डिंग हो रही है, उसको हम क्या बोलेंगे? कोऑर्डिनेशन साइट या डोनर एटम, डोनर साइट बोलते हैं. अब होता यह है कि कुछ लिगेंड में एक ही डोनर एटम होता है, कुछ लिगेंड में एक से ज्यादा डोनर एटम होते हैं. अब नंबर ऑफ डोनर एटम्स प्रेजेंट इन वन लिगेंड इज कॉल्ड इट्स डेंटिसिटी. डेंटिसिटी मतलब दांत. तो दांत का यहां मतलब यह है कि डोनर एटम्स कितने हैं एक लिगेंड में, वो उसकी डेंटिसिटी होती है. फॉर एग्जांपल यूनिडेंटेट लिगेंड, यूनि मतलब वन. तो अगर लिगेंड में एक ही डोनर एटम है जिस पर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, तो उनको हम यूनिडेंटेट लिगेंड बोलते हैं. जैसे अमोनिया, क्लोराइड, साइनाइड, हाइड्रोक्साइड, नाइट्राइड, NO2 और ONO. तो अब डाइडेंटेट लिगेंड, डाई मीन्स टू, जिसमें दो डोनर एटम्स हों, जैसे ऑक्सलेट COO- COO-, इसको एब्रिविएट करते हैं OX से. सिमिलरली ईथेन 1,2 डायामीन, इसको एब्रिविएट करते हैं EN से. सिमिलरली ट्राइडेंटेट 3 डोनर एटम, टेट्राडेंटेट 4, पेंटाडेंटेट 5, हेक्साडेंटेट लिगेंड 6 डोनर एटम्स. कई बार एग्जाम्पल पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, गिव वन एग्जाम्पल ऑफ हेक्साडेंटेट लिगेंड और उसका एक यूज बताइए. तो द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ हेक्साडेंटेट लिगेंड इज EDTA, इथाइलिन डायमीन टेट्रा एसीटेट. देखिए अभी आपने ठीक पहले इथाइलिन डायमीन पढ़ा. अगर दोनों हाइड्रोजन को यहाँ पर एसीटेट ग्रुप से रिप्लेस कर दें, इसके भी दोनों हाइड्रोजन को एसीटेट ग्रुप से रिप्लेस कर दें, तो क्या हो जाएगा? इथाइलिन डायमीन टेट्रा, मतलब 4 एसीटेट ग्रुप. सो इथाइलिन डायमीन टेट्रा एसीटेट EDTA. ई फॉर इथाइलिन डायमीन टेट्रा एसीटेट EDTA.
EDTA बच्चों एक चिलेटिंग लिगेंड है, इसका यूज्ड सॉफ्टनिंग ऑफ हार्ड वाटर में किया जाता है। चिलेट टर्म आता है कई बार, चिलेट लिगेंड्स क्या होते हैं? एक्चुअली होता यह है बच्चों कि व्हेन मल्टी डेंटेट लिगेंड या पॉली डेंटेट लिगेंड, मल्टी और पॉली डेंटेट का मतलब इफ द लिगेंड इज हैविंग मोर देन वन डोनर एटम और दोनों से एक साथ वो क्या करें, कोऑर्डिनेट करें, तो अब जब एक ही लिगेंड कई डोनर एटम से एक साथ कोऑर्डिनेट करेगा तो सेंट्रल मेटल के अराउंड एक साइक्लिक स्ट्रक्चर, रिंग की तरह का स्ट्रक्चर बन जाएगा जिसको हम चिलेट रिंग बोलते हैं, और अब लिगेंड को चिलेटिंग लिगेंड कहा जाता है। द लिगेंड मल्टीडेंटेट और पॉलीडेंटेट लिगेंड विच डोनेट द सेंट्रल मेटल एटम थ्रू मोर देन वन डोनर साइट्स फॉर्म अ साइक्लिक स्ट्रक्चर अराउंड द सीएम एंड दिस साइकिल इज कॉल्ड एज चिलेट रिंग एंड नाउ द लिगेंड इज कॉल्ड एज चिलेटिंग लिगेंड एंड दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज चिलेशन। जैसे COEN होल थ्राइज थ्री पॉजिटिव, EN मतलब इथाइलिन डायमीन, इथाइलिन डायमीन को इस तरह से एब्रिविएट करते हैं बांड लाइन फार्मूला। हर इथाइलिन डायमीन में दो नाइट्रोजन डोनर एटम होते हैं, तो जब तीनों इथाइलिन डायमीन के दो दो नाइट्रोजन एक साथ डोनेट करेंगे सो दिस फॉर्म ए साइक्लिक स्ट्रक्चर अराउंड CO आर सेंट्रल मेटल एटम, इसी को हम चिलेट रिंग बोलते हैं। और चिलेशन जब भी होगा इसे कंपाउंड की स्टेबिलिटी बढ़ती है। इंपॉर्टेंस ऑफ चिलेट्स इन सॉफ्टनिंग ऑफ हार्ड वाटर, EDTA यूज होता है, सेपरेशन ऑफ लेंथेनाइट एंड एक्टिनाइट्स एंड इन एस्टिमेशन ऑफ निकेल कॉपर आयन, ये कुछ इंपॉर्टेंस है चिलेट्स के, इसके यूजेस हैं। EDTA जो है इथाइलिन डायमीन इज गुड चिलेटिंग लिगेंड, ये हेक्साडेंटेट लिगेंड भी है एंड इट इज यूज इन सॉफ्टनिंग ऑफ हार्ड वाटर। नाउ चिल्ड्रन एम्बीडेंटेट लिगेंड, देखिए एम्बीडेंटेट क्या होता है कि दे आर यूनिडेंटेट लिगेंड बट टू डिफरेंट डोनर एटम, तो चूंकि दो डिफरेंट डोनर एटम्स हैं तो ऐसा हो सकता है और दोनों तरफ से वो डोनेशन कर सकता है लेकिन एट ए टाइम एक ही तरफ से डोनेशन होगा, अगर एक तरफ से डोनेशन हो चुका है तो दूसरे तरफ से नहीं होगा। और किस तरफ से डोनेशन ज़्यादा होगा ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि मेटल और लिगेंड एटम के बीच का जो बांड है वो कितना स्ट्रांग है। फॉर एग्जांपल अगर आप नाइट्राइट आयन को लें तो जिसमें नाइट्रोजन के थ्रू भी डोनेशन हो सकता है, तो अगर नाइट्रोजन के थ्रू डोनेशन होगा तो उसको नाइट्राइटो एन बोलते हैं, कैपिटल एन, और ऑक्सीजन के थ्रू डोनेशन होगा तो उसको क्या बोलोगे, नाइट्राइटो ओ बोलोगे, क्लियर। तो ऐसे लिगेंड्स को हम एम्बीडेंटेट लिगेंड बोलेंगे, द यूनिडेंटेट लिगेंड विद मोर देन वन कोऑर्डिनेटिंग एटम्स आर टू डिफरेंट कोऑर्डिनेटिंग एटम्स आर कॉल्ड एम्बीडेंटेट लिगेंड। CN, NO2, SCN माइनस, ये सभी एम्बीडेंटेट लिगेंड है। अब बच्चों आता है कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, तो कोऑर्डिनेशन नंबर जानने के लिए सीधे आपको स्क्वायर ब्रैकेट देखना है, स्क्वायर ब्रैकेट को हम कोऑर्डिनेशन स्फीयर बोलते हैं। जैसे ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा हुआ है वो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर डिटरमाइन करता है। टोटल नंबर ऑफ यूनिडेंटेट लिगेंड अटैच टू CM इन द कॉम्प्लेक्स वो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होगा। कोऑर्डिनेशन नंबर किसका होता है, सेंट्रल मेटल एटम का। अगर वो डाइडेंटेट लिगेंड है, जैसे यहाँ EN डाइडेंटेट लिगेंड है, तो जितने लिगेंड है उसका 3-2 से मल्टीप्लाई करिए, क्योंकि हर लिगेंड दो पेयर दे रहा है तो तीन लिगेंड 6 पेयर देंगे, तो यहाँ कोऑर्डिनेशन नंबर CO का क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। तो अगर डाइडेंटेट लिगेंड है तो उसको ट्वाइस करेंगे, जितने लिगेंड है उसका ट्वाइस। और सबसे इजी तरीका है कि हम ये जानें कि हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन पेयर्स आर डोनेटेड टू द सेंट्रल मेटल एटम इन द कॉम्प्लेक्स, तो जितने पेयर डोनेट हो रहा है उसका कोऑर्डिनेशन नंबर वही है। तो इस तरह से हम जान सकते हैं कि किसी भी कॉम्प्लेक्स में जो CM है, सेंट्रल मेटल एटम है, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है। जैसे यहाँ एक एग्जांपल दिया हुआ है कि हेक्सामीन कोबाल्ट थर्ड आयन में
कोबाल्ट का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है? 6 है, क्योंकि अमोनिया यूनिडेंटल लिगेंड है, 6 है तो 6 हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर EN डाइडेंटल लिगेंड है, 3 है, तो 2 से मल्टीप्लाई करिए, 2 × 3 = 6 हो जाएगा। कोऑर्डिनेशन स्फीयर, इसको कोऑर्डिनेशन एंटिटी भी कहा जाता है। कोऑर्डिनेशन एंटिटी हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट में लिखा जाएगा। स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर सबसे पहले मेटल होगा और मेटल के बाद सराउंडिंग स्पीसीज होगी जो कि नेगेटिव आयन न्यूट्रल मॉलिक्यूल हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से जो चीज़ें हमारा स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखी हुई हैं, जिसमें बेसिक है, जिसमें मेनली सेंट्रल मेटल एटम होगा और सराउंडिंग स्पीसीज लिगेंड होंगे, नेगेटिव आयन या न्यूट्रल मॉलिक्यूल होंगे, इसको हम कोऑर्डिनेशन स्फीयर बोलते हैं। बच्चों एक टर्म आता है कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रा। ये जो लिगेंड होते हैं अराउंड सेंट्रल मेटल एटम इन कोऑर्डिनेशन स्फीयर, एक्चुअली ये रिपेल करते हैं एक दूसरे को, और रिपल्सन को मिनिमाइज करने के लिए दे अरेंज इन सम प्रेफर्ड ज्योमेट्रिक फैशन। एक प्रेफर्ड ज्योमेट्री में ये अरेंज हो जाते हैं एंड दिस गिव्स पर्टिकुलर शेप टू द कोऑर्डिनेशन स्फीयर। तो ये जो स्पेटियल अरेंजमेंट ऑफ लिगेंड है अराउंड CM इस कॉल्ड कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रा। जैसे मान लीजिए 4 लिगेंड है, तो 4 लिगेंड दो तरह से अरेंज हो सकते हैं, एक तो टेट्राहेड्रल हो गया इस तरह से, और दूसरा स्क्वायर प्लेनर में हो गया 90 डिग्री पर। अगर 6 लिगेंड है तो हेक्सागोनल हो सकता है और ऑक्टाहेड्रल हो सकता है। हेक्सागोनल होगा तो 60 डिग्री होगा, और ऑक्टाहेड्रल होगा तो 90 डिग्री होगा, तो ऑक्टाहेड्रल में होगा क्योंकि 90 डिग्री में लिगेंड दूर होंगे और उनके बीच में जो रिपल्सन है वो कम होगा, स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। अब एक टर्म आता है ऑक्सीडेशन नंबर, जिससे आप फेमिलियर हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट। ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ CM इज डिफाइंड एज द चार्ज दैट इट कैरीज इन द कंपाउंड। कैसे निकालेंगे? सम ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ CM लिगेंड्स इज इक्वल टू 0 फॉर द न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स एंड इट इज इक्वल टू द चार्ज ओवर द कॉम्प्लेक्स इफ द कॉम्प्लेक्स इज आयन। लेट अस कैलकुलेट द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ कोबाल्ट इन दिस कॉम्प्लेक्स। सो लेट इट बी एक्स, देन राइट द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ ऑल द स्पीसीज एंड एड देम। अमोनिया 0 हो जाएगा, तो 3 times मल्टीप्लाई अगेन 0, प्लस नाइट्राइट का -1 एक ही है, प्लस क्लोराइड का -1 लेकिन 2 है, तो 2 से मल्टीप्लाई इक्वल टू 0। नाउ ऑन सॉल्विंग वी गेट x इक्वल टू 3। सिमिलरली कैलकुलेट द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ कॉपर इन दिस कॉम्प्लेक्स। ठीक है, इसको x मान लीजिए, अमोनिया का 0 है, तो 4 times 0 तो वही हो जाएगा इक्वल टू चार्ज ओवर द कॉम्प्लेक्स दैट इज +2। सो x इक्वल टू +2। तो बच्चों आज ये इतना रखेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक यू वेरी मच।